ला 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 ला, वाह ये क्या है। वाह इतना सारा जानवर मिट्टी पे क्या कर रहा है। चलो हम खुदाई करते हैं। वाह ये क्या है, ये तो डायनासोर है। चलो हम डायनासोर्स को ट्रैक्टर में लोड करते हैं। वाह और एक जानवर है। वाह ये क्या है, ये भी डायनासोर है। अरे डायनासोर्स को भी रखते हैं हम ट्रक में। वाह और एक जानवर है डायनासोर, चलो हम उसको भी लोड करते हैं। वाह और एक जानवर है येलो कलर की, चलो उसको भी लोड करते हैं और ट्रैक्टर को धीरे धीरे चलाते हैं। वाह ये क्या है, ये तो हमारा 108 है एम्बुलेंस, चलो हम एम्बुलेंस को रोड में चलाते हैं। वाह अरे तीन तीन डॉगी को क्या हो गया, मिट्टी में किसने दबा दिया। चलो हम खुदाई करके उसको निकालते हैं। चलो या वाह ये तो पिंक कलर की डॉगी है, चलो हम फिर से खुदाई करते हैं। वाह ये क्या है, ये तो येलो कलर डॉगी है, चलो उसको भी हम लोड करते हैं। वाह और एक येलो कलर की डॉगी है, चलो उसको भी हम ट्रक में लोड करते हैं और हम धीरे धीरे ट्रक को ऐसे ले जाते हैं। वाह नाइस। ये क्या है, ये तो एरोप्लेन है यार, एरोप्लेन को क्या हो गया। चलो हम खुदाई करते हैं। वाह ये तो एरोप्लेन है इतना सुंदर, चलो यार रोड में चलाते हैं एरोप्लेन को। वाह ये क्या है। वाह और एक बेबी है, चलो बेबी तुम यहीं पे रहो। वाह स्कूटी लेके आ रहा हूँ, चलो स्कूटी में बैठ जाओ तुम और यहाँ से तुम बहुत दूर चले जाओ, धीरे धीरे चले जाओ। वाह चलो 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 स्कूटी चलो, रोड में चलो, रोड में चलो। वाह वाह स्कूटी चले जाओ तुम। वाह और एक डायनासोर से, उसको भी हम साइड में रखते हैं। वाह ये क्या है, इतना सुंदर साइकिल। वाह ये क्या है, ये तो आर्मी मैन है ये। अरे ये क्या है, गाय है, चलो गाय तुम ट्रक में बैठ जाओ, ट्रक में बैठ जाओ और धीरे धीरे ट्रक चले जाओ तुम। वाह चले जाओ तुम, आर्मी मैन तुम यही रहो। वाह ये क्या है, ये तो ग्रीन कलर का क्या लग रहा है। अरे पक्षी है, चलो पक्षी, अरे पक्षी क्या हो गया, पागल हो गया पक्षी। वाह पक्षी तुम ये साइड में रहो। ये क्या है, ये तो ट्रेन है, चलो ट्रेन को स्टार्ट करते हैं। वाह कैसे चल रहा है ट्रेन। वाह जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो तुम। अरे ट्रेन क्या हो गया, अरे ट्रेन एक्सीडेंट हो गया, अरे ट्रेन तुम स्टॉप हो जाओ। छोटे और एक छोटे वाला ट्रेन है, चलो छोटे वाला ट्रेन को स्टार्ट करते हैं। वाह कैसे चल रहा है छोटे वाला ट्रेन, धीरे धीरे चल रहा है। वाह चलो गैस जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो। वाह ये क्या है, ये तो हमारा टैंकर गाड़ी है। वाह चलो टैंकर गाड़ी को हम रोड में रखते हैं। अरे अरे ट्रंक टैंकर तुम हट जाओ, अरे टैंकर हट जाओ, ट्रेन धक्का मार दिया तुम्हें। चलो साइड कर दिया टैंकर को और छोटे वाले ट्रेन को भी स्टॉप करते हैं। वाह अरे बहुत सारा बेबी, तीन तीन बेबी है। ये क्या है, ये ट्रैक्टर है, चलो बेबी को ट्रैक्टर में लोड करते हैं। चलो बेबी तुम चले जाओ, तुम्हारे घर चले जाओ, तुम्हारे घर चले जाओ, जल्दी जल्दी तुम्हारे घर चले जाओ। वाह चलो बैठ जाओ और धीरे धीरे चले जाओ, धीरे धीरे चले जाओ। अरे ये क्या है, ये तो पक्षी है, चलो पक्षी को भी लोड करते हैं और तुम ट्रैक्टर धीरे धीरे चले जाओ। वाह चलो रोड में चले जाओ। ये क्या है, तो हमारा ऑटो रिक्शा है, चलो ऑटो को भी हम ट्रैक्टर में लोड करते हैं। चलो तुम ऑटो ट्रैक्टर में आ जाओ। वाह और धीरे धीरे चले जाओ। वाह उसको भी लोड करेंगे, ये वाला ऑटो को भी लोड करेंगे, मोटू पतलू वाला ऑटो, चलो उसको भी हम लोड करेंगे। अरे ट्रैक्टर तुम पीछे वाला लगा दो। हाँ अभी हम ये वाला ऑटो को भी पिटाएंगे, चलो धीरे धीरे चले जाओ। वाह चलो बाय बाय गैस, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो।